चीन के वुहान से निकला कोरोना वायरस दुनिया भर में फैल चुका है। 15 मार्च तक भारत में अब तक इस वायरस के 110 एक्टिव केसेस सामने आए हैं। 13 लोग ठीक होकर डिस्चार्ज भी कर दिए गए हैं, वहीं 2 लोगों की मौत हो चुकी है। इस वायरस को लेकर लोग सतर्कता बरत रहे हैं। सरकार भी इससे बचाव के कई उपाय खोज रही है। कोरोना वायरस के लगातार बढ़ते मामलों के बीच लोग इस बात को लेकर थोड़े कंफ्यूज्ड हैं कि वो कब, कहां और कैसे कोरोना वायरस का टेस्ट करा सकते हैं। भारत सरकार के इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च यानी कि ICMR ने इसको लेकर जानकारी दी है। इसमें बताया गया है कि किस हालत में कोई कोरोना वायरस का टेस्ट करा सकता है। ICMR ने कहा है कि फिलहाल कोरोना वायरस का कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है। ऐसे में कोरोना प्रभावित देशों का दौरा करने वाले लोगों को ही इसका खतरा है। विदेशों से लौटे वो लोग जिनको कोरोना वायरस इन्फेक्शन होने की रिपोर्ट आ चुकी है, उनके संपर्क में आने पर जो लोग संक्रमित हुए उन्हें ही खतरा है। ऐसे में सभी को कोरोना टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। केस 1, नियमों के तहत अगर आप किसी ऐसे इंसान के संपर्क में आए हैं जिसे कोविड-19 होने की पुष्टि हो चुकी है, तो आपको 14 दिन तक घर में क्वारंटाइन होकर रहना होगा। अब क्वारंटाइन मतलब अलग थलग बाहरी लोगों से बिना संपर्क करे। इस दौरान आप में कोरोना वायरस इन्फेक्शन के लक्षण मिलते हैं तो आपका टेस्ट किया जाएगा। इसके लिए आपको स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के हेल्पलाइन नंबर 011-239-78046 पर फ़ोन करना होगा। आपका सैंपल लेकर लैब टेस्ट के लिए भेज दिया जाएगा। लक्षण नहीं दिखने पर टेस्ट की कोई ज़रूरत नहीं है। केस 2, अगर आप बीते 14 दिनों में कोरोना वायरस से प्रभावित किसी देश से लौटे हैं तो भी आपको 14 दिन तक घर में क्वारंटाइन होना होगा। इस दौरान अगर आप में कोरोना के लक्षण दिखाई देते हैं तो आपका टेस्ट किया जाएगा और कोरोना के लक्षण नहीं दिखते हैं तो टेस्ट की ज़रूरत नहीं होगी। केस 3, अगर आपको सर्दी बुखार जैसे लक्षण हैं लेकिन ना आप किसी कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आए हैं और ना ही किसी ऐसे देश से लौटे हैं जहां कोरोना फैला है, तो टेस्ट सेंटर जाने के बाद भी आपके सैंपल नहीं लिए जाएंगे। सरकार ने ये जानकारी भी दी है कि कोरोना के टेस्ट के लिए अभी कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल या प्राइवेट लैब मान्य नहीं है। कहां कहां टेस्ट हो रहे हैं और सैंपल लिए जा रहे हैं। भारत में 52 जगह कोरोना के टेस्ट किए जा रहे हैं। इन 52 जगहों के अलावा 57 जगहों पर कोरोना के सैंपल जमा किए जा रहे हैं। कई मेडिकल एक्सपर्ट सिर्फ 52 सेंटर को लेकर सवाल उठा रहे हैं। हफिंगटन पोस्ट इंडिया से बातचीत में नेशनल हेल्थ सिस्टम रिसोर्स सेंटर के पूर्व डायरेक्टर और पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट टी सुंदररमन ने बताया कि भारत की आबादी के लिहाज से ये बहुत ही कम है। देश में कम से कम 600 ऐसे सेंटर होने चाहिए। नमस्कार, आदाब, मेरा नाम है सरवत और आप देख रहे हैं दी ललन टॉप। ये स्टोरी हमारे लिए हमारे साथी आदित्य ने लिखी है। अब अगर ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे फेसबुक पेज को लाइक करिए। अगर ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल दी ललन टॉप को सब्सक्राइब करिए। साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। थैंक यू।